हेलो दोस्तों। काफी लोगों का सवाल था कि क्या खांसी के समय चावल खा सकते हैं या नहीं, तो जानते हैं इस वीडियो में। डॉक्टर्स कहते हैं कि चावल की तासीर ठंडी होती है और इसमें बलगम बनाने वाले गुण मौजूद होते हैं। ऐसे में यह सर्दी खांसी की समस्या को बढ़ा सकता है। यही कारण है कि सर्दी खांसी या गले का इन्फेक्शन होने पर डॉक्टर चावल से बचने की सलाह देते हैं। चाहे आपको सूखी खांसी हो या कैसी भी हो, आपको चावल खाने से बचना चाहिए, क्योंकि ये आपकी समस्या को तेजी से बढ़ा सकती है। इसलिए खांसी सही होने तक आपको चावल नहीं खाना चाहिए। उम्मीद है आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।